हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे ओरियो बॉर्नवीटा आइसक्रीम। इसके लिए एक बाउल में हम फ्रेश क्रीम लेंगे। मैंने यहाँ पे एक पूरा फ्रेश क्रीम का पैकेट लिया है। ये अराउंड 1 कप है और इसे बनाना बहुत ही आसान है। मैंने इसे ज़रा भी कॉम्प्लिकेटेड नहीं रखा है सो दैट हर कोई इसे घर पे आराम से बना ले। अब इसे हम हैंड मिक्सर के ज़रिए बीट कर लेंगे। पहले फ्रेश क्रीम अच्छे से निकाल लेंगे कुछ इस तरीके से। अब हैंड मिक्सर के थ्रू इसे बहुत ही अच्छे से बीट करना है अराउंड 5 मिनट के लिए। तो हम अपना बीटर स्टार्ट करेंगे और इसे बीट कर देंगे कुछ इस तरीके से। जितना अच्छा आप इसे बीट करेंगे उतना ही स्मूथ हमारा आइसक्रीम बनेगा। बस इसे बीट करने के बाद हम इसमें कंडेंस मिल्क ऐड कर देंगे अराउंड 1 कप। और ये कंडेंस मिल्क होममेड है और इसकी रेसिपी मेरे चैनल पे है, आप मेरे चैनल पे विजिट करके इसे देख सकते हैं। इसके बाद इसमें हम डालेंगे बॉर्नवीटा अकॉर्डिंग टू योर टेस्ट एंड रिक्वायरमेंट। जितना बॉर्नवीटा आप खाते हो या जितना बॉर्नवीटा का मीठा आपको पसंद है उतना ही बॉर्नवीटा। हम इसमें चीनी बिल्कुल ही ऐड नहीं करेंगे क्योंकि बॉर्नवीटा और साथ ही साथ कंडेंस मिल्क दोनों ही काफ़ी मीठे थे। अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ ओरियो बिस्किट हाथों की मदद से क्रश करके। इट इज़ वेरी सिंपल। और ओरियो को मैंने ज़्यादा अच्छे से ग्राइंड नहीं किया क्योंकि मैं चाहती हूँ कि आइसक्रीम में छोटे छोटे चंक्स रहें। अब इसके बाद मैं अच्छे से इसको निकाल लूँगी और ऊपर से चॉकलेट राइस डाल दूँगी। चॉकलेट राइस मेरे आइसक्रीम को बहुत ही अच्छा टेक्सचर देगा। तो बस आप देख सकते हैं मेरा ओरियो बॉर्नवीटा आइसक्रीम इज़ रेडी टू गेट फ्रीज। अब मैं इसे फ्रीज़र में डाल दूँगी और इसे सेट होने के लिए 12 आवर्स तक रख दूँगी। 12 घंटे बाद आप देख सकते हैं मेरा आइसक्रीम अच्छे से सेट हो गया है। अब मैं इसे आइसक्रीम स्कूप की मदद से निकाल दूँगी। आप देख सकते हैं ये कितना अच्छा निकला है और काफ़ी टेस्टी दिख रहा है। और मेरा ये ओरियो बॉर्नवीटा आइसक्रीम बिल्कुल ही तैयार है। अब सिरप की मदद से मैंने इसे थोड़ा सजा दिया और बस हमारा ये आइसक्रीम तैयार है। ये बहुत ही हेल्दी है, बहुत ही टेस्टी है, बहुत यूनिक रेसिपी है। प्लीज़ गाइस इसे आप इंजॉय करें और इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करें। अगर आपको अच्छा लगा मेरा ये वीडियो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही साथ मेरे वीडियो पे लाइक का बटन ज़रूर दबा दें और नीचे कमेंट करें कि आपको ये रेसिपी कैसा लगा। बाय।